आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेसन की खीर। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, बेसन की खीर। वैसे खीर तो आपने बहुत तरह की खाई होगी और बेसन से बनी स्वीट डिशेस भी बहुत खाई होगी। आज की रेसिपी बिल्कुल यूनिक एंड डिलीशियस है। झटपट 5 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। ये हरियाणा की फेमस टेला की रेसिपी है। वहाँ इसे टेला नाम से भी बुलाते हैं। जब भी बच्चों को या आपको सर्दी जुकाम हो, ये बहुत असरदार होती है। साथ ही ये लाजवाब डेजर्ट तो है ही। जब भी कुछ मीठा खाने को मन करे, आप फटाफट इसे रेडी कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं बेसन की खीर। बेसन की खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में करीब 1 कप, इस कप के नाप से मैंने करीब 250 ml दूध लिया था। इसको मैं बॉईल कर लूंगी। जब तक ये बॉईल हो रहा है, यहाँ पे मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है। इसमें मैं करीब 2 टेबलस्पून घी डालूंगी। और क्योंकि हम आज बेसन की खीर बना रहे हैं, तो मैंने इसमें करीब 3 टेबलस्पून बेसन लिया है। इसको हम डाल देंगे और इसको हमें अच्छे से भूनना है। तो देखिए, बेसन हमारा भुन रहा है। बेसन भुनने में कम से कम 5 से 7 मिनट लगेंगे हमें। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे करीब 1 टेबलस्पून कोकोनट लिया था। इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। कोकोनट यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून मूंगफली लिए हैं। इसको भी मैंने दरदरा कूट लिया था। इसको भी डाल देंगे ताकि ये तीनों चीज़ें अच्छे से भुन जाए बेसन के साथ ही। बेसन को हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें थोड़ा सा सुनहरा कलर ना आने लगे और इसका कच्चापन खत्म हो जाए। बस भूनते वक्त आपको बस एक चीज का ध्यान रखना है कि इसमें गुलटियां ना पड़े। देखिए, इधर मैंने दूध रखा था जो 1 कप, वो बॉईल हो चुका है। अब मैं इसमें करीब 2 टेबलस्पून शुगर डाल रही हूँ। आप अगर चीनी नहीं खाते तो आप इसकी जगह गुड़ या फिर स्टीविया या फिर शुगर फ्री जो भी आप खाते हैं उसका यूज कर सकते हैं। और शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब हमें इसको चीनी डाल के करीब 2 मिनट उबालना है। यहाँ पे मैं बेसन को मीडियम लो फ्लेम पे भून रही हूँ। 4 से 5 मिनट मैंने मीडियम लो फ्लेम पे इसको अच्छे से भून लिया है और कितना अच्छा सुनहरा कलर आ चुका है इसमें। अब इस स्टेज पे मैं इसमें जो मैंने दूध बॉईल किया था चीनी डाल के, इसमें हम डाल देंगे। फ्लेम को मैंने लो पे रखा है और हमें इसे लगातार अभी चलाते रहना है ताकि इसमें गांठें ना पड़े। 3 से 4 मिनट के अंदर ये खीर बन के तैयार हो जाएगी। तो देखिए, मैंने इसको लो फ्लेम पे 3 से 4 मिनट उबाल आने तक अच्छे से स्टर कर लिया था और ये काफी अच्छा अभी कुक हो चुका है। झटपट 5 मिनट में बन के तैयार हो गया। अब हम लास्ट में इसमें डाल देंगे 1/2 टीस्पून इलायची पाउडर। तो इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इस कंसिस्टेंसी में मैंने इसको रखा हुआ है और ये मैंने करीब 2 लोगों के लिए बनाया है। तो इसी हिसाब से आपको बेसन और दूध का नाप लेना है। तो गैस की फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा डेकोरेशन के लिए किशमिश लिया मैंने, के ऊपर डाल दूंगी। साथ ही मैंने यहाँ कटे हुए बादाम लिए हैं, को भी डाल दूंगी इस पे। गैस की फ्लेम बंद करने के बाद मैंने इसको 5 मिनट रेस्ट पे रख दिया था और ये थोड़ा सा अभी थिक भी हो चुका है। आइए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए, हमारी बेसन की खीर बनके तैयार हो गई है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। गार्निशिंग के लिए आप अपनी चॉइस के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। ये एक फटाफट से बनने वाली यमी डेजर्ट है। तो छोटी मोटी भूख हो या आपको कोल्ड फ्लू हो या बस यूं ही मीठा खाने का मन कर जाए तो बना के सर्व करें। सबको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट में जरूर बताएं। लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। हमारे पेज पे नए हैं तो इंडिया का तड़का को फॉलो कर लें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।